क्या आपको खांसी ने परेशान कर रखा है तो जानिए बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में। बेनाड्रिल एक ओवर द काउंटर कफ सिरप है जो ड्राई और वेट दोनों तरह की खांसी में राहत देता है। इसमें जो इंग्रेडिएंट होते हैं उसमें डाइफेनहाइड्रामाइन जो एलर्जी और खांसी को कंट्रोल करता है और एमोनियम क्लोराइड जो वल्गम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है। यह गले की खराश, छींक और नाक बहने जैसी सर्दी की समस्याओं में उपयोग। बेनाड्रिल बच्चों और बड़ों दोनों के लिए अलग अलग डोज में आता है, लेकिन ध्यान आपको ये देनी है कि बेनाड्रिल लेने के बाद जो है आपको नींद आ सकती है। गाड़ी चलाने वक्त जो है इसका सेवन नहीं करना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना लंबे समय तक इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए।